अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं WM न्यूज़ और मैं हूं आपका होस्ट वाजिदुल्लाह। जैसे कि आपको पता है कि हम आपको मुसलसल IJP रोड की अपडेट दे रहे हैं। आज अब मगरिब के बाद आपको अपडेट दे रहे हैं कि मगरिब के बाद अब किस तरह ये लगता है IJP रोड, इस पर कितना काम हुआ ये भी आपको दिखाएंगे। लेकिन मगरिब के बाद जो टाइम है, जो अंधेरे में ये रोड कैसा लगता है, हम आपको दिखाएंगे। अब हम जिस जगह पे खड़े हैं ये बिल्कुल आप देख सकते हैं कि कितनी खुली ये जगह बनाई गई है और पिरोदाई मोड़ से ये गाड़ी आ रही है। हम कोशिश करेंगे कि पिरोदाई मोड़ से मंडी मोड़ तक आपको पूरा रोड दिखाएंगे, इसका खूबसूरती भी आपको दिखाएंगे कि कितना खूबसूरत लगता है। इस साइड से अगर आप पिरोदाई मोड़ की तरफ देखते हैं, उस साइड से भी गाड़ी आ रही है, इस साइड से भी गाड़ी जा रही है। काफ़ी खूबसूरत से ये लग रही है आपको ये सीनरी। बिल्कुल आपको यूँ नहीं लगता कि ये पाकिस्तान में एक कई इलाका है, लेकिन ये बिल्कुल इस्लामाबाद है, पाकिस्तान है बिल्कुल। अब ये भी काफ़ी खूबसूरत बनाया जा रहा है। अभी थोड़े दिनों बाद अगर इस पर काम जब कंप्लीट हो जाए तो इससे भी और भी खूबसूरत होगा। मैं आगे चलता हूँ, आपको आगे भी दिखाता हूँ कि किस तरह ये रोड बनाया गया और कितने खूबसूरती से इसको डिज़ाइन किया गया है। इस दफ़ा आप देख सकते हो दोनों साइडों पे काफ़ी बड़ी रोड बनाई गई है। उस साइड पे अगर हम लेफ़्ट साइड पे जाए या राइट साइड पे पिंडी की तरफ जाए या इस्लामाबाद की तरफ, दोनों साइडों पे काफ़ी खुली रोड बनाई गई है। दरमियान में भी जगह काफ़ी खुली है। आगे चलते हैं, आपको आगे दिखाते हैं। ये दरमियान भी आप देख सकते हैं कि काफ़ी खुली ये बनाई गई है, काफ़ी खूबसूरत अब ये लग रहा है। हम अंधेरे में इसलिए इस वीडियो को बना रहे हैं कि आपको जो मगरिब के बाद का जो हालात होते हैं वो आपको दिखाने की कोशिश करते हैं, वरना हम अपने लाइट भी इस्तेमाल कर सकते हैं कि आपको खूबसूरती से ये रोड दिखाते हैं। लेकिन आज हमारी कोशिश यही होगी कि आपको मगरिब के बाद ये रोड कैसा लगता है ये हम आपको दिखाने की कोशिश आज करेंगे। तो यहाँ से भी गाड़ी गुजरती है, यहाँ से भी गुजरती है। आगे जाएंगे कच्चा स्टॉप में भी आपको थोड़ी बहुत वहाँ पे भी आपको दिखाएंगे कि गाड़ी यहाँ पे कितने स्पीड से जा रही है, कितने यहाँ से अगर आपने बचने तो अगर आप इस रोड को क्रॉस करते हैं तो कितने एहतियात आपको करनी पड़ी, क्योंकि अब ये रोड बहुत ज़्यादा हमवार बनाया गया है और गाड़ी जो है ना बहुत तेज़ी से जा रही है। यहाँ पे अब दरख्तों के लिए, जो जैसे कि मैंने आपको बात की थी कि दरख्तों के लिए जगह इसके अंदर बनाई गई है। अब अंधेरा नज़र नहीं आ रहा, लेकिन ये दरख्तों के लिए भी उन्होंने अभी खोदाई की है। यहाँ पे प्लांट लगेंगे, इसके साथ साथ छोटे फूल भी लगेंगे। इसके दरमियान में तो खूबसूरत का ये नज़ारा पेश करेगा, लेकिन यहाँ पे बैठने की इजाज़त नहीं होगी क्योंकि ये बिल्कुल दरमियान में है, तो इसको क्रॉस करने में बहुत तकलीफ होती है। वैसे आजकल अगर आप देखते हो बहुत मुश्किल है इस रोड को क्रॉस करना एक साइड से दूसरी साइड, क्योंकि अब गाड़ी बहुत तेज़ी से आ रही है इसी रोड के ऊपर। एक तो रोड बहुत ज़्यादा खुली है और साथ साथ रोड भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, तो इस वजह से बहुत मुश्किल है। अब यहाँ से हम आपको पिरोदाई मोड़ वाली जगह दिखाते हैं, कितनी खूबसूरती से ये जगह लगती है। अगर हम कोशिश करेंगे नेक्स्ट टाइम आपको पिरोदाई मोड़ से इस साइड पे रोड दिखाएंगे, उधर जाएंगे पुल के ऊपर से जो आपको दिखाएंगे। लेकिन आज हम कोशिश कर रहे हैं कि यहाँ से आपको पिरोदाई मोड़ दिखाया जाए। वो सामने मस्जिद आप देख सकते हैं, अगर वो मस्जिद आपको दिखाया जाए यहाँ से तो काफ़ी खूबसूरत सिनेरियो है इस रोड की। आपको ये बिल्कुल नहीं लगेगा कि आप पाकिस्तान में खड़े या रात के टाइम पे आप पाकिस्तान की किसी रोड के ऊपर जा रहे हैं। इतने खूबसूरत है और इतना प्यारा ये रोड बनाया गया है। और अभी इसमें काम भी बाकी, अगर ये काम इसके कंप्लीट हो जाए, इसके ऊपर लाइटें अगर कंप्लीट से लग जाए तो फिर तो इसका इंग्लैंड या आप सऊदी अरब का भी मुकाबला इनके साथ कर सकते हैं। वहाँ के साथ आप इसको कंपेयर कर सकते हैं कि वहाँ के जो रोड है कितने खूबसूरती से वो रोड बनाए गए हैं। तो ये हम कोशिश करेंगे। आज हम आपको सिर्फ मगरिब के बाद का जो टाइम है, अंधेरे में ये रोड कैसा लगता है, अब इसके ऊपर लाइटें वगैरह नहीं है, ये आज हम आपको दिखाएंगे। नेक्स्ट टाइम आपको हम पूरी रोड की कोशिश करेंगे, क्योंकि मंडी मोड़ से आगे काम बिल्कुल कम हुआ है। काम जो हुआ है दरमियान में मंडी मोड़ और पिरोदाई मोड़ के दरमियान तकरीबन काम 70 से 80% हुआ है, बाकी आगे बिल्कुल 5% भी नहीं हुआ। हम कोशिश करेंगे ये जगह भी आपको दिखाएंगे कल, और इससे नेक्स्ट टाइम हम कोशिश करेंगे कि आपको मंडी मोड़ से फैज़ाबाद तक जो एरिया है वो भी दिखाया जाए।